الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذر به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه القلوب تصدع كما يصدع الحديد إذا أصابه الماء قيل وما جلاؤها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه। ये नौजवान जो दीवार के साथ टैग लगाए हुए हैं, आगे हो जाएं, आगे हो जाएं। कुरान पाक की मजलिस से जितने अदब व एहतराम के साथ बैठेंगे ज्यादा फायदा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम हुआ, एहसान हुआ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे तरावीह के अंदर कुरान पाक सुनाने और आप हजरात को तरावीह के अंदर कुरान पाक सुनने की तौफीक दी। ये महज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है, इस पर हम सब ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करना है। तो इस शुक्राने के तौर पर सब हजरात मेरे साथ कहें अल्हम्दुलिल्लाह, एक मरतबा और कहें अल्हम्दुलिल्लाह, एक मरतबा और कहें अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैंने इसलिए आपसे कहलवाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत का जितना भी शुक्र अदा करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस नेमत को बढ़ाते हैं। पिछली मरतबा वक्फा हो गया कोरोना की वजह से, हमने तरावीह के अंदर कुरान पाक न सुना न सुनाया। इस मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौफीक दी, हम इस पे शुक्र अदा करेंगे। आइंदा साल अगर जिंदगी हुई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर तौफीक देंगे सुनने और सुनाने की। अजीजा ने मोहतरम, हम जिस महफिल के अंदर मौजूद हैं, इस महफिल की निस्बत कुरान पाक के साथ है। यह तकमील कुरान की मजलिस है और यह इतनी मुबारक मजलिस है, फरमाया इस मजलिस के अंदर जो इंसान अपनी जिस हाजत के लिए भी दुआ करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दुआ को जरूर कबूल करते हैं। इसलिए इस मजलिस के अंदर अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने अजीज व अकारिब के लिए, अपने मुल्क के लिए दुआएं करनी हैं। जिस चीज की निस्बत भी कुरान पाक के साथ हो जाए, वो चीज आजमत वाली हो जाती है, क्योंकि कुरान पाक ये अजमत वाली किताब है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किताब भी है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम भी है। कुरान पाक से पहले जो किताबें अल्लाह ने नाजिल की वो अल्लाह की किताबें जरूर हैं, अल्लाह ने नाजिल की हैं, लेकिन वो अल्लाह का कलाम नहीं है।
قرآن پاک کو اللہ رب العزت کا کلام ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ فرمایا زمین اور آسمان کے پیدا کرنے سے ہزار برس پہلے اللہ رب العزت نے سورہ یاسین شریف کو فرشتوں کے سامنے پڑھا تو فرشتوں نے وہاں ایک بات کہی، فرمایا کتنی ہی مبارک ہوگی وہ امت جس کے اندر یہ قرآن اتارا جائے گا، کتنے ہی مبارک ہوں گے وہ سینے جن کے اندر یہ قرآن محفوظ ہوگا۔ اے پیارے نبی کے امتیوں، یہ بڑی ہی مبارک کتاب ہے، اس کتاب کے ساتھ جڑ جاؤ، اللہ رب العزت تمہاری دنیا بھی بنائیں گے اور اللہ رب العزت تمہاری آخرت بھی بنائیں گے۔ جب قرآن کو چھوڑیں گے ہماری دنیا بھی برباد اور ہماری آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، انہوں نے اس قرآن کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا، اللہ رب العزت نے ان کو اتنی بلندیاں عطا کی۔ بلال حبشی ہے، رنگ کا کالا ہے، لیکن قرآن کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا ہے، رسول اللہ کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا ہے، چلتا وہ زمین پر ہے اور اس کے چلنے کی آواز آسمانوں کے اندر آتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے، آگے دیکھتے ہیں چلنے کی آواز آ رہی ہے، جبرائیل سے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے جس کے چلنے کی آواز آ رہی ہے؟ فرمایا آقا یہ آپ کا غلام بلال ہے۔ فرمایا وہ تو مکے میں ہے، وہ تو زمین میں ہے، یہاں اس کی آواز کیسے آتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے، پوچھا بلال میں نے تیری چلنے کی آواز آسمانوں میں سنی ہے، کیا عمل کرتے ہو؟ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور کوئی عمل تو نہیں ہے، لیکن ایک عمل جو میں کرتا ہوں شاید اسی کی وجہ سے یہ۔ فرمایا میں جب وضو کرتا ہوں تو وضو کرنے کے بعد دو رکعت تحیت الوضو پڑھتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی اس کی برکت کی وجہ سے تمہاری آواز آسمانوں پہ آ رہی ہے۔ اور اتنے بلند ہوئے، حالانکہ غلام ہیں، غلام ابن غلام ہیں، حبشی ہیں، رنگ بھی کالا ہے، موٹے موٹے ہونٹ ہیں، اس کے مقابلہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، ابو لہب ہے، ابو طالب ہے، اللہ کے نبی کو بھی چھوڑا اور اللہ کی کتاب کو بھی چھوڑا، آج ان کے نام پر کوئی نام رکھنے کو تیار نہیں ہے، اور ہر کوئی آدمی اپنے بچے کا نام بلال رکھنے پہ خوشی محسوس کرتا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سحری کر رہے ہیں، آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے اصبحت یا رسول اللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح ہو گئی ہے، صبح صادق داخل ہو گئی ہے، آپ سحری کھانا بند کر دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا گئے، حضرت بلال چلے گئے۔ دوسری مرتبہ پھر آئے، فرمایا اصبحت یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے صبح کر لی ہے، سحری کھانا بند کر دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر مسکرائے، حضرت بلال چلے گئے۔ تیسری مرتبہ آئے اور فرمایا واللہ لقد اصبحت یا رسول اللہ، اللہ کی قسم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح ہو گئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دم ہاتھ کھینچ لیے، فرمایا بلال ابھی صبح صادق داخل نہیں ہوئی تھی، لیکن بلال اتنا قیمتی ہے، اللہ رب العزت نے بلال کی قسم کی لاج رکھتے ہوئے صبح صادق پہلے طلوع کر دی۔
ये सहाबा इकराम को जो आजमत मिली है तो कुरान की वजह से। किस वजह से? जिस चीज की नस्बत कुरान के साथ, वो आजमतों वाली। रमजान अल मुबारक की नस्बत कुरान के साथ, तो महीनों में से जो महीना सबसे अफजल महीना वो रमजान अल मुबारक का महीना। रातों में से जिस रात की नस्बत कुरान के साथ वो लैलतुल कद्र है, तो वो तमाम रातों में अफजल है। जिन शहरों के अंदर कुरान उतरा है वो शहर तमाम शहरों में अफजल हैं, और जिस नबी पर यह कुरान उतरा है वो नबी भी तमाम अंबिया से अफजल हैं। और जिस उम्मत की रहबरी और रहनुमाई के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह कुरान उतारा है, ये उम्मत तमाम उम्मतों में अफजल है। आप लोग सोए हुए हैं कि जाग रहे हैं? जो जाग रहे हैं वो सुभान अल्लाह कहें, फिर ऊंची आवाज में कहें सुबहान अल्लाह। कहोगे तो जन्नत में एक दरख्त लगेगा। क्या लगेगा? सुबहान अल्लाह कहोगे तो जन्नत में क्या लगेगा? दरख्त लगेगा। तो वहां दरख्त लगाने के लिए हम असर के वक्त सईद साहब से अहादीस में सुनते रहते हैं कि सुबहान अल्लाह पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, अल्लाह अकबर पढ़ो, तो वहां जन्नत में आपके लिए दरख्त लगेंगे। तो सुबहान अल्लाह कहिए। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कुरान पाक उतारा, अब इस कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने ऊपर लिया हुआ है। इससे पहले जितनी भी किताबें उतरी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन अंबिया के साथ एक कैद लगाई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे गए, वहां उनको किताब मिली। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को कहा अपने माबदखाने में रहो तो किताब देंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से कहा अपनी इबादतगाह में रहो तो किताब मिलेगी। लेकिन जब अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने महबूब पर जब किताब नाजल करने की बात आई, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई कैद नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मक्का में हैं तो कुरान पाक मक्का में उतरता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मदीना तय्यबा में हैं तो कुरान पाक मदीना तय्यबा में उतरता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर बदर के मैदान में हैं तो कुरान पाक वहाँ उतरता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर उहद के मैदान में हैं तो कुरान पाक वहाँ उतरता है। यहाँ तक के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बिस्तर पर हैं तो कुरान पाक आयशा के बिस्तर पर उतरता है। इस कुरान की हिफाजत अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद करते हैं। पहली जो उम्मतें थी उनकी किताबों की हिफाजत की जिम्मेदारी उन उम्मतियों पर थी। ये कुरान इतनी अजमतों वाली किताब है कि इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने ऊपर लिया हुआ है। इसलिए कुरान पाक के साथ जितना जुड़ेंगे उसके जरिए से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुनिया भी बनाएंगे, हमारी आखिरत भी बनाएंगे। मैंने हदीस मुबारक आपके सामने पढ़ी, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये कुरान उतारते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक फरमाया दिलों को भी जंग लग जाता है जैसा कि लोहे को पानी लग जाने से जंग लगता है। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह हम लोहे का रेगमाल तो जानते हैं, दिलों का रेगमाल क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसरत जिक्रिल मौत व तिलावतिल कुरान। फरमाया एक मौत को कसरत के साथ याद करो और एक कुरान पाक की तिलावत कसरत के साथ करो। इसलिए कि जब इंसान गुनाह करता है इसका दिल जंग आलूद हो जाता है, और इसका दिल जंग आलूद होता है इसके दिल के रेगमाल के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दो चीजें अपने नबी की जबान से बताई। एक वो मौत की याद है कि मौत को कसरत से याद करो, और एक और हदीस में फरमाया कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करो
और अल्लाह के जिक्र की सबसे बड़ी सूरत वो कुरान पाक है। क्यों? कि इस कुरान पाक को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना जिक्र कहा है। फरमाया मन आरज़न ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى। फरमाया जो अल्लाह की इस किताब को छोड़ देते हैं, अल्लाह फरमाते हैं मन आरज़न ज़िक्री, फरमाया जो हमारे जिक्र से एराज करते हैं, फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, फरमाया हम उन पर उनकी जिंदगी को तंग कर देते हैं। जो आदमी कुरान के साथ जुड़ेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी दुनिया भी बनाएंगे, उसकी आखरत भी बनाएंगे, और जो कुरान से रूगर्दानी करेगा बावजूद माल होने के, बावजूद ओहदा होने के, बावजूद इख्तदार होने के, जिल्लत और रुस्वाई उसका मुकद्दर बनेगी। वनहशुरुहु यौमल कियामत आमा, फरमाया जब कयामत के दिन इसका हशर होगा तो इसको अंधा कर दिया जाएगा, ये अंधा होगा, ये अल्लाह के दरबार में कहेगा रब्बी लिमा हशरतनी आमा, ए अल्लाह मेरा हशर इस तरह क्यों हो रहा है कि मैं अंधा हूं, वकद कुंतु बसीरा, फरमाया दुनिया के अंदर तो मैं देख रहा था, मेरी आंखें तो थीं, आंखें कमजोर हो गई, मैंने चश्मा लगा दिया, यहां क्यों मैं अंधा हो गया। अल्लाह फरमाएंगे काल कज़ालिका तत्का आयातुना फनसीताहा, तुम्हारे पास हमारी आयतें आई थी, मैंने तुम्हारी रहबरी के लिए, मैंने तुम्हारी रहनुमाई के लिए अपना कुरान भेजा था, तुमने उस कुरान को बुलाया, उसकी तालीमात को बुलाया, उसको पसे पुश डाल दिया, وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى, जैसे तुमने कुरान को बुलाया आज तुम्हें भी बुला दिया जाएगा। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल कयामत के अंदर अल्लाह के दरबार में इस्तिगासा करेंगे, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ इन कौम तखजू हाजल कुरान महजूरा, ए अल्लाह ये कौम है मेरी, इन्होंने कुरान को छोड़ दिया था, पसे पुश डाल दिया था। पसे पुश डालने का क्या मतलब है कि कुरान की जो तालीमात हैं उन तालीमात के ऊपर अमल न करना, ये ऐसा है जैसे कुरान को पसे पुश डालना है। इसलिए हमने कुरान पाक के साथ जुड़ना है, कुरान पाक के हुकूक को अदा करना है। तो कल ये किताब, ये कराम अल्लाह के दरबार में हमारे लिए सिफारिश करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोजा और कुरान पाक ये दोनों अल्लाह के दरबार में सिफारिश करेंगे। रोज अल्लाह के दरबार में कहेंगे अल्लाह मैंने दिन के वक्त इसको खाने से रोका, इसको पीने से रोका, इसको इसकी जिंसी ख्वाहिशात से रोका, अल्लाह मेरी सिफारिश को कबूल कर दीजिए और इसकी मगफरत कर दीजिए। अल्लाह रोजे की सिफारिश कबूल करेंगे, शिफात करेगा। इसी तरह कुरान पाक कहेगा ए अल्लाह रात के वक्त मैंने इसको सोने से रोके रखा, ये रातों को मेरी तिलावत करता रहा, रात को तरावीह के अंदर, नमाजों के अंदर मेरी तिलावत करता रहा, ए अल्लाह मैंने इसको आराम से रोका, सोने से रोका, अल्लाह इसके हक में मेरी शफात को कबूल कर दीजिए और इसकी मगफरत फरमाइए। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसकी सिफारिश को भी कबूल करेंगे और इस आदमी की मगफरत फरमाएंगे।
इसलिए जितने भी फजाइल कुरान पाक के बयान कर दिए जाएं ये बहुत कम हैं, लेकिन ये फजीलत हमें जब ही मिलेगी जब हम इस कुरान पाक को अपने सीने के साथ लगाएंगे। अपनी औलाद को कुरान पाक की तालीम दो, अगर दुनिया की तमाम तालीमें तुमने दे दी लेकिन कुरान की तालीम नहीं दी, ये ऐसा है जैसे तुमने अपने हाथों अपनी औलाद को कत्ल कर दिया। और अगर दुनिया की कोई तालीम नहीं दी, अल्लाह की इस किताब की तालीम उनको दे दी, इंशाल्लाह ये तुम्हारे लिए दुनिया के अंदर भी चैन और सुकून का बाइस बनेंगे और आखिरत में भी तुम्हारे लिए जन्नत का बाइस बनेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कहा सुना उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।